हेलो दोस्तों, जो कोडाडेक्स कफ सिरप है इसमें डेक्स्ट्रोमेथाफिन एंड क्लोरोफिनामाइन पाए गए हैं। इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथाफिन है जो कफ सप्रेसर मेडिसिन है एंड जो क्लोरोफिनामाइन है जो एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। दोस्तों, इस सिरप का यूज़ सूखी खांसी मीनिंग ड्राई कफ में किया जाता है। अगर पेशेंट को सूखी खांसी है मीनिंग खांसी के साथ बलगम नहीं आ रही है तो उस कंडीशन में ये जो सिरप काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और अगर कफ के साथ उसको एलर्जी सिम्टम्स भी आ रहे हैं जैसे रनी नोज, आंखों से पानी बहना, नाक से पानी बहना, तो उस कंडीशन में आप इस सिरप का यूज़ है वो डॉक्टर की एडवाइस से कर सकते हैं। डोज की बात करें तो अडल्ट में 5 ml दिन में 2 बार लिया जाता है। अगर पेशेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो वो दिन में 3 बार भी इसका यूज़ है वो कर सकता है।